कौन कौन सी जानवर आते? और सुंगरा आते हैं रोज, और गुराएं और चीतरा, ये ऐसे खाते हैं फसल। तो आते तो पड़े चोरी से, जब भगे बेटी लगे नकार। तो ये आप लोग बचाने के लिए क्या क्या करते फिर फसल बच जाए? अरे सुरक्षा, हाँ, सुरक्षा। तो ये क्या क्या लगाए हैं आप बताएं थोड़ा सा। ये हाँ, अब जो बोतनी लगी हैं, कैसी? तो माने बजे आवाज जानवर आवे तो भग जाए, अच्छा, बचक जाए, जुगाड़ से लगाए लोग हैं। आते हैं भग जाए। हाँ, अब ये लगी कितने एकड़ जमीन है आप? 2। 2 एकड़। तो जितने किसान है सब ऐसा ही करें? और ये कि यहाँ उजाड़ के नहीं से भी नहीं करें, हम्म मार ना है जैसे हम्म पहाड़ नहीं से भी नहीं करें।